हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे पास सर्दी खांसी की बेस्ट 3 सिरप है। जैसे पहला आस्थाकाइन डीएक्स, दूसरा है प्लेनोकप डी, तीसरा है टस्क्यू डीएक्स। आप देख सकते हैं दोस्तों, सर्दी खांसी की बेस्ट 3 सिरप है मेरे पास। पहला है आस्थाकाइन डीएक्स, दूसरा है टस्क्यू डीएक्स, तीसरा है प्लेनोकप डी। आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनामाइन और फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड सिरप मौजूद है। इसमें थोड़ा सा एक ठो अलग है, लेकिन यूज उसका सेम है। ये तीनों खांसी की सिरप है दोस्तों, सर्दी खांसी की बेस्ट सिरप है। इसमें से आप किसी एक को भी ले सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं। तीनों का ज़बरदस्त रिजल्ट देखा गया है। यह सिरप आपको हर मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। इसकी एमआरपी की बात करते हैं तो आस्थाकाइन डीएक्स सिरप का एमआरपी है 102 रुपये और टस्क्यू डीएक्स सिरप का एमआरपी है 105 रुपये। प्लेनोकप डी इसकी एमआरपी है 132 रुपये। ये आपको हर मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा सिरप है। सर्दी खांसी पकड़े तो एक बार ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। पहले जान लेते हैं खांसी के प्रकार। खांसी मुख्यतः 2 प्रकार की होती है, पहला सूखी खांसी, दूसरा गीली खांसी। तो हेलो दोस्तों, वीरू मेडिकल ज्ञान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। धन्यवाद। आज हम बात करेंगे ये तीनों सिरप के क्या डोज हैं, क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं। तो वीडियो में पूरा बने रहें, वीडियो का अंत तक देखें, आपको संपूर्ण जानकारी सर्दी खांसी की सिरप के बारे में मिलेगी। खांसी क्यों होती है? धूल डस्ट के कारण भी खांसी होती है। एलर्जी जैसे नींबू, टमाटर, गन्ने के जूस, बर्फ, ठंडा पानी, ये सब खाने पीने से भी खांसी हो सकती है। तीसरा है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी खांसी हो सकती है। चौथा है वायरल इन्फेक्शन। वायरल इन्फेक्शन के कारण भी खांसी हो सकती है। आपको 3 सप्ताह से ज़्यादा खांसी है तो टीबी की जांच अवश्य कराएं तथा अपने चिकित्सक या डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। अब देखते हैं इसमें कौन कौन सी दवाइयाँ मिली हुई हैं और वह दवाइयाँ क्या क्या काम करती हैं। पहला है डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड, दूसरा है क्लोरफेनामाइन मिलिएट, तीसरा है फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड। पहला देख लेते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड। यह मस्तिष्क में खांसी की गतिविधि को कम करता है जो खांसी लाता है। दूसरा है दोस्तों क्लोरफेनामाइन मिलिएट, सर्दी एलर्जी के लक्षणों को नियंत्रित करता है जिससे कि खांसी या सर्दी आने में राहत देता है। तीसरा है फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड, सामान्य सर्दी, फ्लू, एलर्जी या अन्य स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों जैसे साइनसाइटिस, ब्रोंकाइटिस के कारण होने वाले बंद नाक से राहत के लिए किया जाता है। ये सभी सिरप का उपयोग केवल सर्दी, जुकाम, बंद नाक, खांसी के इलाज में किया जाता है। की डोज की बात करें तो इस प्रकार की सर्दी खांसी की सिरप की डोज 7 साल से ऊपर के बच्चों में 5 ml 3 टाइम दे सकते हैं तथा एडल्ट बड़े व्यक्ति में 10 ml 3 टाइम तक दे सकते हैं। सावधानियाँ: प्रेगनेंसी में इस सिरप का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। अपने इच्छा अनुसार से सिरप का उपयोग ना करें तथा ब्रेस्ट फीडिंग करने वाली महिलाएं से भी अनुरोध है, इस सिरप का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। साइड इफेक्ट्स: नींद आना, अपच, मतली या उल्टी, मुंह सूखना आदि साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।